चलिए अर्थी को उठाइए। माँ, मैं पिताजी की अस्थियां लेके गंगा जी जा रहा हूँ। ठीक है बेटा, संभल कर जाना। मैं तो तेरे बचाओ बचाओ। लिखूंगा प्यासे। ये लोग कौन हैं और तुम भाग क्यों रही हो? ये लोग मेरे अप्पा के साथ मिलकर मेरी जबरदस्ती शादी करा रहे हैं। ए, ट्रेन को रुकवा दो। ए, चैन को खींच दो रे। कहानी ऐसा। अप्पा, ये मिन्ना माँ इसके साथ भाग रही थी। अरे नहीं नहीं, मेरा इसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। इल्ले अप्पा, मैं इसी के साथ शादी मनाऊंगी। तंगा बली, इन दोनों को अपने गांव ले चलो। बरसों की प्लीज मेरे साथ झूठी शादी करके मुझे तंगा बली से बचा लो। बेकरार आई